तो कैसे जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 1,55,000 रुपीज का एक हाई एंड गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी बिल्ड है। सो आदित्य सर, इसमें हम लोगों ने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किया है? इसमें हमने यूज़ किया है i5 14600K प्रोसेसर जो 14 कोर्स एंड 20 थ्रेड्स का आता है। मदरबोर्ड हमने यूज़ किया गीगाबाइट का Z790 DAX। रैम हम यूज़ करेंगे कॉर्सर का 32GB 5600 मेगाहर्ट्ज का। SSD हम यूज़ करेंगे सैमसंग का 990 EVO प्लस। ग्राफिक कार्ड हम यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट का विंडफोर्स 5070 Ti 16GB। और पावर सप्लाई हम यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट का P850GM 80+ गोल्ड वाला जो है। कूलर हम यूज़ कर रहे हैं कूलर मास्टर का 240L Core 2। कैबिनेट पे आते हैं तो कैबिनेट एंटी स्पोर्ट्स का X6 यूज़ कर रहे हैं। ओके, सो टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या कॉस्टिंग आ रहा है? टोटल पीसी बिल्ड आपको 1,54,000 में मिल जाएगा। तो गाइस, अगर आपको कंप्लीट पीसी बिल्ड्स बाय करने रहेंगे तो आप श्वेता कंप्यूटर्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। आदित्य सर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया।